सबसे पहले तो आपका जो एचवीएसी कॉन्ट्रैक्टर है, एचवीएसी टेक्नीशियन या जहाँ से आप जिस कंपनी से बना रहे हैं, उनकी गुडविल बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा बहुत ज़्यादा कॉमन हमें देखने को मिलता है कि वो रिपेयर हो जाता है एसी और 10 दिन के बाद वो लीक कर गया, आपने उनको कॉल करी, उन्होंने कॉल ही नहीं उठाई। ये एक बहुत कॉमन सिनेरियो है और ये कंप्लेंट्स बहुत कॉमन है। तो लिहाजा प्लीज़ इंश्योर करें कि आप जहाँ से भी अपना एसी रिपेयर करा रहे हैं वो बंदा या वो कंपनी वो लेजिट हो, और आपको खुदा ना खास्ता कभी कोई प्रॉब्लम है तो आप